आज ग्राम मदन नगर, तहसील थाना प्रतापपुर, जिला सूरजपुर और छत्तीसगढ़ 5वीं अनुसूचित क्षेत्र में हम स्थित हैं। आज यहाँ सूरजपुर जिला का कलेक्टर डिप्टी कलेक्टर के पद पे था। कलेक्टर के निर्देशानुसार पुष्पेंद्र शर्मा नामक डिप्टी कलेक्टर ने इस गांव में आया और आके गांव वालों को गुमराह कर रहा था। पहली गुमराह ये कर रहा था कि कोल बेरिंग एक्ट की बात कर रहा था। जब कलेक्टर साहब से हम लोगों ने जवाब सवाल किया कि कोल बेरिंग एक्ट लागू हुआ है तो उसका नोटिफिकेशन दिखाओ, तो उसके पास कोई जवाब भी नहीं था, ना कोई उसके पास कागज़ नहीं था। ये महत्वपूर्ण बात है कि ये कलेक्टर है, झूठ बोल रहा था। आज तक सूरजपुर जिला में कोल बेरिंग एक्ट का नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है, लोक अधिसूचना जारी नहीं हुआ है। और जितने भी अधिकारी अभी चिल्ला के क्या बोल रहे हैं, कोल बेरिंग एक्ट, कोल बेरिंग एक्ट। कोई भी कानून लागू होता है तो उसका लोक अधिसूचना जारी होता है और उसमें लिखा जाता है कि यह कानून इस क्षेत्र में तत्काल प्रभावशील या लागू होता है। और अभी कलेक्टर के पास कोई ऐसा कागज़ नहीं था, तो बोला है कि मैं कागज़ दिखाऊंगा। लेकिन प्रशासन कभी भी बिना सबूत और दस्तावेज का बात नहीं करना चाहिए। ये हमारे साथ उन्होंने झूठ बोला, तब हम मानेंगे जब तक हम नोटिफिकेशन नहीं देखेंगे। तो गांव वालों से मेरा निवेदन है, कोई भी अधिकारी आएंगे यदि कलेक्टर कार्यालय से या एसडीएम कार्यालय से, सीधा आप लोग नोटिफिकेशन मांगेंगे। क्योंकि आज बोला है पुष्पेंद्र शर्मा नामक डिप्टी कलेक्टर ने अपने पद पावर का इस्तेमाल करते हुए कि मैंने दिखाऊंगा। इसका मतलब हो जाता है कि उसके निचले अधिकारी, तहसीलदार, पटवारी, एसडीएम, सबका वो आदेश का पालन करना चाहिए। तो जो भी अधिकारी आएंगे, कोल बेरिंग एक्ट की अधिसूचना जारी हुआ है 5वीं अनुसूचित क्षेत्र में, उसको कागज़ लेके आएंगे, तभी आप लोग बात करिएगा। दूसरा बात यह है कि उनसे एक सवाल और किया गया कि वन अधिकार जो कानून है वो कानून सेंट्रल गवर्नमेंट का कानून है, राज्य का कानून नहीं है। जिस प्रकार से इन लोग हवाला बोल देते हैं कि कोल बेरिंग एक्ट केंद्र का कानून है, तो हम लोग का भी जो वन अधिकार कानून संसद द्वारा बनाया गया कानून है, राज्य सरकार का कानून नहीं है। उस कानून में एक बोला गया है धारा 4 के 5 में कंडिका में कि कोई भी प्रक्रिया दिगड़ किया जाएगा, वह जब तक वन अधिकार की प्रक्रिया पूरा नहीं होगा तब तक वहाँ कोई भी कोल बेरिंग एक्ट लागू नहीं होगा। उसका ताज़ा उदाहरण है सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट, वेदांता जजमेंट उड़ीसा का। इसके निर्देश है सुप्रीम कोर्ट का, उसके अनुसार इनको करना चाहिए था। और जो ज़बरदस्ती अभी प्रशासन के द्वारा जो दबाव बनाया जा रहा है, ये इनलीगल है, अवैध है, गैर कानूनी है। और ये बोल रहे थे, दूसरी बात ये एलिगेशन लगा के गए कि गांव में इतना बजे यहाँ आप क्या करते हो। 5वीं अनुसूचित क्षेत्र में आदिवासियों की परंपरा होती है, रीति रिवाज होता है, अपना देवी देवता होता है, और रात में पूजा करते हैं, दिन में पूजा करते हैं, अपने आस्था अनुसार अभी गांव में चहल पहल करते हैं। इन लोग कौन लोग होते हैं जो कि हमको अपने गांव में हस्तक्षेप करते हैं? गांव में हस्तक्षेप करना, गांव में ऐसे करना, वैसे नहीं करना, यह कहना ही कानून का अपमान है। यह आपका गांव है, आपके गांव में आप कुछ भी करिए, बाहरी व्यक्ति कोई कुछ नहीं कर सकता है। इसकी सूचना आपके ग्राम पंचायत के द्वारा कलेक्टर कार्यालय को हम लोग दे चुके हैं कि हम अपने गांव के सीमा क्षेत्र के अंतर्गत ये काम कर रहे हैं, लेकिन वो उसका सुझाव आज तक नहीं दिया गया है। तो आप लोग उनके ऊपर कभी भरोसा मत करिएगा, क्योंकि अधिकारी का 3 गुण होता है। पहला गुण होता है वो दलाली करता है। दलाली का मतलब होता है एजेंट। जो उच्च अधिकारी जो बोलता है उस आदेश को वो लोग पालन करने के लिए बाध्य होते हैं। और वो अभी हमारे साथ क्या बोला है वो पालन होगा नहीं होगा इसका कोई भरोसा नहीं है, ठीक है। और दूसरी बात ये होता है कि वो होते हैं गुलाम। पहला होते हैं दलाल, दूसरा होते हैं गुलाम। वो नेताओं के गुलाम हैं, जो शासन में बैठे हुए जो नेता मंत्री है वो आदेश करते हैं और उसका वो लोग गुलामी करते हैं, क्योंकि उसके बदले में उनको वेतन मिलता है, सेवा के बदले में।
हमारे पास यहाँ आए थे, उसका उन लोग को रोजी रोटी का पैसा आज का वेतन मिल गया। वो IGS में भारत शासन सेवार थे उन लोग। और तीसरी बात है वो गधे हैं, उनके ऊपर उसका अधिकारी कुछ भी लाद देंगे, ढोड़ के हमारे पास लेके आते हैं। दलाली है, गुलामी है, वो गधे हैं, बिल्कुल गधे हैं वो लोग। क्योंकि वो उच्च अधिकारी के आदेश को पालन करते हैं। और मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि वो आए थे तो यहाँ विधिवत यदि वो प्रशासन के आदमी थे तो सूचना दे के आना चाहिए था ग्राम के लोगों को, ग्राम के प्रतिनिधि को, ग्राम के ग्राम सभा अध्यक्ष को। हम लोग के पास आए, बातचीत किए, जैसा बातचीत किया वैसा हम लोग लौटा दिए। लेकिन उनके ऊपर कभी भरोसा मत करिएगा, आप लोग कागज़ पे भरोसा करिएगा। कुछ भी बात कहेंगे उसको लिखित में दीजिएगा, मौखिक कभी किसी का मत मानिएगा। लिखित का कोई धरावट नहीं होता, मौखिक का कोई धरावट नहीं होता, लिखित का धरावट होता है। अब दूसरी बात है, गुमराह कर रहे थे कि आपको राज्यपाल के पास जाना चाहिए, न्यायालय जाना चाहिए। जब ऑलरेडी हमारे पास ग्राम सभा है तो हम क्यों जाएंगे निर्णय करने का, जब सक्षम अधिकार हमको है तो। क्योंकि यदि यही बात को अभी लोग बोल रहे थे कि ग्राम सभा से नहीं है, तो मैं बताना चाहूँगा कि काकर में ग्राम सभा ने बोर्ड लगाया कि इस गांव में इस व्यक्ति को प्रवेश वर्जित है। तो वहाँ के बात को जब मान गए तो हमारे यहाँ उसी राज्य में कैसे ये लोग दोहरा व्यवहार कर रहे हैं। तो हाईकोर्ट ने भी उसको प्रमाणित किया। बिलासपुर हाईकोर्ट ने बोला कि गांव के लोग रोक सकते हैं किसी व्यक्ति को, तो आप लोग किसी व्यक्ति को आने जाने से रोक सकते हैं, बिल्कुल। ये पेशा नियम कहता है, ये आपका अधिकार है। और इस अधिकार को रोकने की बात कर रहा है, मतलब वो व्यक्ति गलत बोल रहा है, सही नहीं बोल रहा है। ये आप लोगों का गांव है, आपको अधिकार है। आपके गांव में कौन व्यक्ति आ रहा है, कौन व्यक्ति जा रहा है, कौन क्या कर रहा है, हर गतिविधियों का जानकारी रखना आप गाँव वालों का दायित्व है, कर्तव्य भी है कि कोई भी अप्रिय घटना न घटे। इसलिए हम अपने गाँव में रोड में सोए, चाहे घर में सोए, चाहे कुछ भी करें, लेकिन किसी के कहने का कोई अधिकार नहीं है कि मेरे गाँव में क्या कर रहे हो। तो आप लोगों का गांव है, आपकी गांव है, आपकी सीमा क्षेत्र के अंतर्गत जल जंगल जमीन या रोटी बेटी संस्कृति परंपरा को आप लोग को संरक्षण करने का कानून अधिकार देता है। और वो जो बोलता है वो गैर कानूनी बोलता है, इसलिए बिल्कुल इसके बातों में भ्रमित मत आइएगा। आप लोग अपना काम को सही कर रहे हैं। अभी तत्कालिक बात है, सुप्रीम कोर्ट ने भी बोला है कि ग्राम सभा सब कुछ कर सकती है। तो जब भी नेता आएंगे, अधिकारी आएंगे तो सीधा बोलिएगा कुछ भी निर्णय होगा तो ग्राम सभा में होगा। अब किसी कार्यालय में नहीं होगा, किसी के घर में नहीं होगा, सार्वजनिक जगह पे जैसे आज बैठा था वैसी बात होगा, तब हम बात करेंगे। किसी के कार्यालय में कोई भी बात नहीं करेंगे, क्योंकि हर घर का व्यक्ति अपने आप में वो अपना निर्णय लेगा, कोई भी व्यक्ति किसी दूसरे का निर्णय नहीं लेगा। तो ये बात है, मैं आप लोग सावधान रहिए, सतर्क रहिए। आपका गांव है, आपको रक्षा करना है। आप लोग अपना निर्णय स्वयं लीजिए, दूसरे के निर्णय पर कभी मत जाइएगा, क्योंकि आपका निर्णय आप लेंगे ना, उसी दिन से सही होना काम शुरू हो जाएगा। लेकिन दूसरे का बातों पे जब तक गुमराह में आएंगे तब तक आपका नुकसान होगा। तो आपको जो सही लगेगा वही काम करिएगा। मेरे कहे हुए कोई भी बात को मैं उसको मान मत लीजिएगा। आपको आपके दिल में जो रहेगा ना उसी बात को आप लोग मानिएगा ना, मेरा भी बात को मत मानिएगा। आपका दिल जो सही कहता है वही काम करिएगा आप। क्योंकि जीवन जीने का अधिकार में यह अधिकार आपको है। अनुच्छेद 21 कहता है कि आपका जीवन आपको जी सकते हैं। तो ये बात था। आज हम लोग वो हो चुका है, 3 दिन का इनका समय है। 3 दिन के बाद इन लोग का